हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे स्टडी चैनल सक्सेस स्प्रिंट पर। तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं कि आरआरबी एनटीपीसी के जो टाइपिंग टेस्ट में जितनी भी जो भी उसकी डिटेल्स हैं कि क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट किस तरह से होगा, क्या उसमें मीडियम रहेगा टाइपिंग का, क्या उसकी टाइपिंग की स्पीड है, कितने एरर अलाउड हैं, क्या एक्यूरेसी चाहिए, क्या टाइपिंग टेस्ट का ड्यूरेशन होगा, क्या लैंग्वेज टाइपिंग टेस्ट में यूज़ होगी, क्या उसका सॉफ्टवेयर रहेगा, किस तरह से मतलब आपको पीसी पे किस तरह से टाइपिंग कराई जाएगी, इन सभी डिटेल्स के बारे में आज हम चर्चा करते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि लेवल 2 और लेवल 2 की कुछ पोस्ट में टाइपिंग है और लेवल 5 की भी कुछ पोस्ट में टाइपिंग है। लेवल 3 में कोई टाइपिंग नहीं है। और लेवल 4 और लेवल 6 में क्या है, CBAT कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। तो उसका तो शेड्यूल ऑलरेडी आ चुका है। अब बात करते हैं हम लेवल 2 और लेवल 5 में जो भी टाइपिंग पोस्ट का जो भी टाइपिंग का एग्ज़ाम होगा वो किस तरह से होगा, किस तरह से कंडक्ट कराया जाएगा। आपको ये पता है जैसा कि जो भी टाइपिंग पोस्ट की जितनी वैकेंसीज हैं उनमें 8 गुना कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा। अभी जो कट ऑफ आएगी वो 8 गुना बच्चों के लिए आएगी। उसके बाद में 8 गुना जब टाइपिंग एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद में उनमें से जितनी वैकेंसी हैं उतने बच्चे सेलेक्ट किए जाएंगे फाइनल सिलेक्शन के लिए, DV के लिए। ये आप सबको पता होगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए, ये वो पोस्ट हैं जिनमें टाइपिंग एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। कौन कौन सी पोस्ट हैं? लेवल 2 में है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर टाइम कीपर। लेवल 5 में है सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर अकाउंटेंट, अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और सीनियर टाइम कीपर। इन पोस्टों पर टाइपिंग का आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा। जो जितनी भी इनकी वैकेंसीज होंगी उसके 8 टाइम्स मल्टीप्लाई कर लेना, उतने कैंडिडेट आपके क्वालिफाई किए जाएंगे। अभी जो कट ऑफ आएगी वो 8 टाइम्स टाइपिंग पोस्ट के लिए 8 टाइम्स बंदों की कट ऑफ आएगी। उसके बाद में फाइनल सिलेक्शन में इनमें से 1 गुना बच्चे ले लिए, मतलब सिर्फ जितनी पोस्ट है उतने 1 गुना बच्चे लेके और फाइनल कट ऑफ निकाली जाएगी। ये एक ईस्टर्न रेलवे का नोटिफिकेशन था, ये मैंने उससे लिया है। तो आप इसमें देख सकते हैं। काम की चीज़ जो है वो बता देता हूँ मैं आपको। ये है आपका कैंडिडेट मस्ट सबमिट देयर ऑप्शन रिगार्डिंग लैंग्वेज ऑफ टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश एंड यूज़ ऑफ करेक्टिंग टूल्स इन राइटिंग बिफोर कमेंसमेंट ऑफ टाइपिंग टेस्ट। ये इसमें लिया गया है, मतलब जो भी कैंडिडेट जो भी टाइपिंग एग्ज़ाम देंगे वो अपना लैंग्वेज ऑप्शन को चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा कि आप हिंदी में देना चाहते हैं या इंग्लिश में देना चाहते हैं, पहली बात। एक इसमें ये और दिया हुआ है करेक्टिंग टूल्स का, तो ये डिपेंड करता है वहाँ अपने पास अवेलेबल होता है या नहीं होता कि भाई करेक्टिंग टूल आप अगर चाहते हो तो आपको इतनी स्पीड चाहिए, करेक्टिंग टूल का यूज़ नहीं करना चाहते तो आपको स्पीड थोड़ी उसमें कम हो जाएगी। चलो देख लेते हैं एक बार आगे इसमें क्या क्या है नोटिफिकेशन में। ये देखिए, इसमें आपको बताया गया है कि भाई टाइपिंग की जो स्पीड होगी वो 30 तो रहेगी अपनी इंग्लिश मीडियम के लिए, और 25 की स्पीड रहेगी हिंदी मीडियम के लिए। यानी इंग्लिश में आपकी स्पीड है 30 WPM और हिंदी में आपकी रहेगी 25 वर्ड्स पर मिनट। आपको 1 मिनट में 30 वर्ड टाइप करना है। आपका टाइपिंग टेस्ट का जो ड्यूरेशन है वो रहेगा 10 मिनट्स का। 10 मिनट मिलेंगे आपको टाइपिंग करने के लिए, यानी 30 के हिसाब से अगर देखा जाए तो 30 × 10 यानी 300 वर्ड हो गए आपके, और इसमें हो गए टोटल 250 वर्ड हो गए। तो आपको उसमें टोटल 250 वर्ड टाइप करने हैं हिंदी में, और इंग्लिश में करने हैं आपको 300 वर्ड टाइप करने हैं। अप्रोक्स है ये, एक कोई कन्फर्मेशन नहीं है, एक अप्रोक्स है, अप्रोक्सीमेशन है। इसके बाद में आपका है इसमें दिस फंक्शन सेल्फ डिसेबल्ड बिफोर कंडक्टिंग टाइपिंग टेस्ट। यानी आपको जो है मिस्टेक होगी जो आप इसमें देख सकते हैं, एक सेकंड में आपको बताता हूँ। जैसे लिखा हुआ है एडिटिंग टूल्स फॉर करेक्टिंग द मिस्टेक्स ऑफ द टाइप मैटर शेल नॉट बी परमिटेड। एडिटिंग टूल्स आपको अलाउड नहीं होंगे अगर आपकी स्पीड 25 और 25-30 की आपको स्पीड चाहिए तो एडिटिंग टूल्स का आप यूज़ नहीं कर पाएंगे, ऐसा इसमें बताया गया था नोटिफिकेशन में। अब NTPC के लिए क्या प्रोसेस रहेगा ये थोड़ा देखो, दो तरह की चीज़ें हैं कि आप एडिटिंग टूल का यूज़ कर सकते हो, यानी बैक स्पेस वगैरह का यूज़ कर सकते हो। अगर आप यूज़ करोगे तो आपको 40 की स्पीड चाहिए, और यूज़ नहीं करोगे तो आपको स्पीड कितने की चाहिए, 30 की। ये मैं बात कर रहा हूँ इंग्लिश की, इंग्लिश मीडियम में आपको इतनी स्पीड चाहिए। यूज़ नहीं करोगे यानी 5% एरर आपका ऐसे में अलाउड होगा, और अगर आप यूज़ करते हो 40
की स्पीड से टाइपिंग करके यूज़ करते हो, आपकी स्पीड चाहिए 40 WPM, और आपका एरर बिल्कुल भी अलाउड नहीं होगा इस केस में एडिट करने में। और अगर यूज़ नहीं करते हो तो आपका 5% एरर अलाउड होगा, और आपको 30 की स्पीड चाहिए उस केस में। ये दो चीज़ें हैं, ये इसमें दिया गया है। अब एनटीपीसी में क्या रहेगा प्रोसेस, ये तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा, कि नोटिफिकेशन में ही समझ में आएगा कि एनटीपीसी के में इस बार जो टाइपिंग टेस्ट है वो किस तरह से होगा। ये आपको एक ओवर अंदाज़ा दे रहा हूँ, ऑन एंड ओवर, जी, कि क्या हो सकता है, क्या पॉसिबल है। ठीक है, तो ये बात तो इसमें कही गई है जो मैंने आपको अभी बता दी। अब इसके बाद में 5% मिस्टेक विल नॉट बी अलाउड एंड मिस्टेक्स, अगर देखो आपको 40 की स्पीड से करते हो तो आपकी स्पीड 5% मिस्टेक अलाउड नहीं होगी आपको, मतलब अगर आपकी एक भी मिस्टेक हो गई तो आपका टाइपिंग टेस्ट ख़त्म। उस केस में 40 की स्पीड की टाइपिंग अगर आप ऑप्ट करते हो, आप चूज़ करने का ऑप्शन है आपके पास में, जैसा कि इसमें बताया है। एनटीपीसी में क्या रहेगा, ये एनटीपीसी का नोटिफिकेशन आने के बाद में ही, टाइपिंग आने के बाद ही पता चलेगा। अब ये देख लेते हैं कि आपके जो एरर है वो किस तरह से काउंट किए जाएंगे। 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होगा, 5% मिस्टेक अलाउड है। जैसे कि आपने मान लो टोटल 1600 स्ट्रोक टाइप किए, 1600 स्ट्रोक क्यों काउंट कर रहा है ये, क्योंकि आपके 300 वर्ड हैं, एक वर्ड को अप्रोक्स 5 अगर लेटर का माना जाए तो आपके 1500 स्ट्रोक हो गए। तो ये ऑन एन एवरेज आपकी अप्रोक्सीमेशन 1600 स्ट्रोक काउंट कर रहा है। 1600 स्ट्रोक हैं, 5 से डिवाइड कर दिया, 320 वर्ड हो गए इसमें। अगर आपने टोटल मिस्टेक 19 मिस्टेक की है, इस बंदे ने जिसने भी टाइपिंग की है, अगर 19 मिस्टेक की हैं तो उसका 5% कितना होता है 1600 का, जो इग्नोर किया जाएगा। 320 का 5% इग्नोर किया जाएगा, जो कि हो गया 16 वर्ड। उसके बाद बच्चे कितने वर्ड, 3 वर्ड। तो 3 वर्ड का जो मिस्टेक है वो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट की जाएगी आपकी। 320 माइनस 3 × 10 यानी 290। 290/10, ये 29 WPM इस बंदे की स्पीड रह गई। इसका मतलब क्या है, एक्स्ट्रा जो भी मिस्टेक की उसका लगभग 3 टाइम्स मल्टीप्लाई होकर आपका डिडक्ट होगा। तो आपको एरर मिनिमम करना है, 5% से ज़्यादा एरर अलाउड नहीं है। आपको तो अपना स्पीड भी एन एवरेज 35 की रखनी है, और एरर भी 5% से ज़्यादा अलाउड नहीं है। इसका बहुत विशेष ध्यान रखना है इस बात का, तो कि आपको एरर नहीं करना है। चलिए, और इसके बारे में क्या है वो देख लेते हैं। 5% ऑफ द टोटल वर्ड्स विल बी इग्नोर्ड व्हेन द कैंडिडेट डू नॉट ऑप्ट टू यूज़ एडिटिंग टूल। अगर आप एडिटिंग टूल का यूज़ नहीं करते, एडिटिंग टूल का आप यूज़ नहीं करते, तो आपको 5% अलाउड होगा एरर। और इस केस में आपकी स्पीड चाहिए कितनी, 30 वर्ड पर मिनट की, 30 WPM की स्पीड चाहिए। यदि आप एडिटिंग टूल का यूज़ करते हैं तो 5% मिस्टेक विल नॉट बी अलाउड। अगर आप बैक स्पेस वगैरह यूज़ करना चाहते हैं तो आपके पास ऑप्शन होगा, पर आपको उस केस में 5% मिस्टेक अलाउड नहीं होगी, बिल्कुल भी अलाउड नहीं होगी। 1% मिस्टेक भी अलाउड नहीं होगी, हर मिस्टेक आपकी काउंट होगी, पहली बात तो ये। और आपको स्पीड चाहिए कि 40 WPM की। सारी मिस्टेक करने के बाद भी 40 WPM की स्पीड आपकी आनी चाहिए, अगर आप मिस्टेक करते हो तो। द ड्यूरेशन ऑफ द टेस्ट विल बी 10 मिनट्स, 10 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, ये मैंने बता ही दिया आपको। जो पैसेज आपको दिया जाएगा वो अप्रोक्स 400 वर्ड का दिया जाएगा, जिसमें 200 की स्ट्रोक होंगे इन इंग्लिश, और हिंदी में 350 वर्ड का यानी 1750 स्ट्रोक होंगे आपके। तो जो कैंडिडेट है उसको मिनिमम जो टाइप करना है वो करने 300 वर्ड्स और 1500 स्ट्रोक्स, यानी आपको 1500 स्ट्रोक या 300 वर्ड्स यानी 300 × 5 1500 स्ट्रोक जो है वो आपको टाइप करने हैं। यानी 300 वर्ड आपको टाइप करने हैं इंग्लिश में, क्योंकि आपको तभी आपकी स्पीड कितनी आएगी, 30 WPM, ये मिनिमम है। और हिंदी में आपको 250 वर्ड टाइप करने हैं, यानी 1250 स्ट्रोक टाइप करने हैं, 1250। तब आपकी स्पीड कितनी आएगी, 25 WPM की स्पीड आपकी काउंट होगी। ओके। और कैंडिडेट मस्ट स्टार्ट टाइपिंग फ्रॉम द स्टार्टिंग ऑफ द क्वेश्चन पेपर। जब आपका पेपर स्टार्ट हो तब से आपको टाइपिंग स्टार्ट करनी है, और जब आपका कंप्लीट हो जाए उसके बाद भी अगर टाइम बच रहा है तो आप उस पैसेज को स्टार्टिंग से टाइप करते रहें। अगर बच रहा है तो बचे हुए मतलब आप टाइप करते रहें, पूरा हो गया आपका तो आप स्टार्टिंग से उसको टाइप कर लें, ऐसा इसमें कहा गया है। तो ये भी आप ध्यान रखें। तो लगभग इसके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट बातें थी वो मोस्टली हो गई हैं। और एक चीज़ और है, ये आप देख लें कि इसमें आपको ये पूछा है कि मैं आपको बताऊँ सॉफ्टवेयर किस तरह से आता है। तो जो टाइपिंग का सॉफ्टवेयर होगा उस तरह से होगा, आपका डिस्प्ले मान लो ये पीसी का आपका डिस्प्ले है, तो इस पर हाफ डिस्प्ले पे तो यहाँ कुछ टेक्स्ट लिखा रहेगा, जैसे मान लो कि ये लिखा हुआ है RRB NTPC टेस्ट। तो यहाँ आपको क्या करना है,
यहाँ टाइप करना है आपको। तो यहाँ वो आपको दिखता रहेगा जो भी टेक्स्ट है, और आपको यहाँ वो टेक्स्ट क्या करना है, टाइप करना है। इस तरह से आपका रहेगा, डिस्प्ले में ऊपर यहाँ टेक्स्ट दिखेगा, यहाँ आपको टाइप करना है। इस बात का ध्यान रखेंगे, लगभग इस तरह का ही आएगा जैसा कि बताया गया है। टाइपिंग टेस्ट के बारे में जो भी डिटेल्स थी वो मैंने आपको यहाँ शेयर कर दी हैं। अब आप चैनल को ज़रूर लाइक करें, शेयर वीडियो को शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू।